तो हेलो गाइस, अगले कुछ ही सेकंड के अंदर मैं आपको बताऊंगा एक खतरनाक और मजेदार फैक्ट जिस सुन के आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। फैक्ट नंबर 1, क्या आपको पता है मैड्रक एकमात्र ऐसा पौधा जिसकी शक्ल इंसान से मिलती है, अगर इसे छूते या काटते तो बच्चे की रोने की जैसी आवाज आती है। फैक्ट नंबर 2, क्या आपको पता है दुनिया का सबसे बड़ा पेन भारत के आचार्य मुकुंद श्रीनिवास द्वारा बनाया गया 5.5 मीटर लंबी और इसका वजन 37.2 kg है। फैक्ट नंबर 3, आपको पता है अलास्का की पहाड़ियों पर एक ऐसा पहाड़ जिसको ऊपर से देखने से लगता है कोई मैना सो रखी है, इसलिए उसका नाम स्लीपिंग लेडी माउंटेन भी कहते हैं। अगर वीडियो पसंद आओ तो वीडियो को लाइक मारकर चैनल को सब्सक्राइब करो, कमेंट में बताओ इससे पहले जानकारी पता थी या नहीं। फैक्ट नंबर 4, और ये फैक्ट बहुत ही खतरनाक। आपकी स्क्रीन पर जो फोटो दिख रही है कोई खोपड़ी नहीं बल्कि फ्लावर, इसका नाम है स्कल ड्रैगन फ्लावर और बताया जाता है कि इस फ्लावर में कई तरह की शक्तियां पाई जाती हैं जिसे घर में लगाने से बुरी शक्तियां दूर हो जाती हैं। फैक्ट नंबर 5, और ध्यान से सुनिएगा, यूके में स्कॉटिश हाईलैंड की पीक डिस्ट्रिक्ट फॉरेस्ट में एक ऐसा पेड़ स्थित है जिसके केवल पैसे ही पैसे लगे हुए हैं। वीडियो लाइक और चैनल सब्सक्राइब जरूर करें।